शादी बिजली की दो तारों की तरह होती है। अगर तार सही जुड़ जाए तो रोशनी ही रोशनी, नहीं तो सारी जिंदगी झटके ही झटके। जय एंटरटेनमेंट, जय मनोरंजन। मैं ड्राइवर को नौकरी से निकाल रही हूँ। क्यों? क्या हुआ मेरी रानी? उस ड्राइवर को ड्राइविंग कभी नहीं आती। आज मैं दूसरी बार मरते मरते बची हूँ। मरते मरते बची हो? प्लीज डार्लिंग प्लीज, उस ड्राइवर को एक मौका और दे दो प्लीज। बकवास बंद करो और ये बताओ, आप मुझे रानी क्यों बुलाते हो? आप मेरा नाम भूल गए क्या? हर वक्त मुझे रानी रानी कह के बुलाते हो। क्योंकि नौकरानी लंबा शब्द होता है, इसीलिए शॉर्टकट में मैं रानी बुलाता हूँ तुम्हें। अच्छा, तुम्हें पता है मैं तुम्हें जान, ओ जी, ए जी, सुनो जी क्यों बुलाती हूँ? क्योंकि मैं तुम्हारा जानू हूँ, इसीलिए तुम मुझे प्यार से जान बुलाती हो। बिल्कुल नहीं, क्योंकि जानवर लंबा शब्द हो जाता है, इसीलिए शॉर्टकट में जान बुलाती हूँ। और अबे गधे, ओए गधे, सुन गधे नहीं बोल सकती ना, इसीलिए शॉर्टकट में ए जी, ओ जी, सुनो जी कहती हूँ। लेकिन कुछ भी कहो, एक तुम ही हो जो इस घर को स्वर्ग बना सकती हो। वो कैसे जी? अपने मायके जाकर या मुझे डिवोर्स देकर। चुप, ज्यादा बकवास मत करो। जब मुझे गुस्सा आता है तो मैं दारू पीता हूँ, लेकिन जब तुम्हें मुझ पर गुस्सा आता है तब तुम क्या करती हो? और क्या कर सकती हूँ? चुपचाप जाके टॉयलेट साफ करती हूँ। टॉयलेट साफ? लेकिन टॉयलेट साफ करने से गुस्सा कैसे शांत होता है? तुम्हारे टूथब्रश से टॉयलेट साफ करती हूँ। क्या? लेकिन कुछ भी कहो, तुमसे शादी करके मुझे एक फायदा तो हुआ है। कौन सा फायदा? मुझे मेरे पापों की सजा इसी जन्म में मिल गई। चुप, हर वक्त बकवास करते रहते हो। और सुनो, आपको याद है आप जब शादी के लिए मुझे देखने आए थे तब मैंने किस कलर की साड़ी पहनी थी? नहीं, मुझे याद नहीं। इसका मतलब आप मुझसे प्यार नहीं करते। ऐसी बात नहीं रे पगली। जब कोई मरने के लिए ट्रेन की पटरी पर लेटने जाता है तब वो ये थोड़ी ना देखता है कि शताब्दी ट्रेन आ रही है या एक्सप्रेस ट्रेन आ रही है। चुप, बकवास बंद करो और ये बताओ, तुमने हमारी काम वाली को आई लव यू बोल दिया क्या? नहीं तो क्या हुआ? कल तक मुझे भाभी जी बुलाती थी, आज दीदी दीदी बुला रही है। मुझ पर शक? मुझ पर शक किया तुमने? अपने पति पे शक किया तुमने? मैं यहाँ पर एक पल भी नहीं रहूंगा, मैं जा रहा हूँ। कहाँ जा रहे हो? तुमने मुझ पर शक किया इसलिए मैं मरने जा रहा हूँ। अच्छा, तो साथ में एक थैली भी लेकर जाना। थैली? वो किस लिए? रास्ते में अगर तुम्हारा मरने का इरादा बदल गया तो आते समय 2 किलो आलू और 1 किलो प्याज लेते आना। अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिए। दोस्तों खुश रहिए, मस्त रहिए, हंसते रहिए और जिंदगी का मजा लीजिए।